नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ज्ञान सागर राजेश में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और दबा दीजिए बेल आइकन को, ताकि आपको वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अपनी बीमारी अपना इलाज के पार्ट 4 में हम बात करने वाले हैं खांसी अर्थात कफ के बारे में। दोस्तों, खांसी दूर करने के कम से कम 3 से 4 तरीके के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं पहले तरीके के बारे में। 10 ग्राम आपको मुलहटी ले लेना है, 10 ग्राम कत्था ले लेना है, 10 ग्राम बबूल का गोंद ले लेना है। इस तीनों को कूटकर पीसकर कपड़े से छान लेना है और अदरक के रस में 2 से 3 घंटे आपको इसे मिलाना है। मिलाने के बाद आप इसे चने के आकार के बराबर आपको इसे गोलियां बना लेना है और इसे एक गोली करके दिन में 3 से 4 बार आपको चूसना है। इससे खांसी में अत्यंत लाभ मिलता है। दोस्तों, यदि बबूल का गोंद ना मिले तो आप मुलट्टी कत्था 10-10 ग्राम लेना है और गोंद बबूल के जगह पर आपको 30 ग्राम पुरानी गुड़ अर्थात मीठा ले लेना है और आपको इन तीनों का मिश्रण बना के गोली बना लेना है और आप इसका भी सेवन चूसते रहना है। चलिए बात करते हैं दूसरे तरीके के। 10 से 15 तुलसी का पत्ता ले लेना है और 8 से 10 काली मिर्च ले लेना है। इस दोनों के साथ आपको चाय बनाकर सुबह शाम पीना है। इससे खांसी हो, जुकाम हो और बुखार की स्थिति रहने पर भी आपको लाभ मिलता है। चलिए बात करते हैं तीसरे तरीके के। आंवले के छिलके को सुखा लेना है और इसके बाद इसे चूर्ण बना लेना है और उसमें जितना आंवला का चूर्ण आप देते हैं उसमें मिश्री मिला लेना है और सुबह सुबह 16 से 20 ग्राम पानी में आपको पीना है। इससे पुराना से पुराना खांसी भी ठीक हो जाता है। ये आजमाया हुआ तरीका है। तो चलिए बात करते हैं चौथे तरीके के। अदरक आपको ले लेना है 10 ग्राम और शहद ले लेना है 10 ग्राम। अदरक का आपको रस निकाल लेना है और दोनों को मिलाकर गर्म कर लेना है और गर्म करने के बाद आपको जीभ पर इसे चाटना है। इससे आपको खांसी में बहुत लाभ मिलता है। दोस्तों, यदि ये 3 से 4 तरीके जो मैंने बताया आप इसे यूज़ करते हैं तो आपको इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।